जब भी हमारी बाइक की चैन किट ख़राब हो जाता है, यहाँ पे जो दांत आप देख रहे हैं ये कट जाता है। कटने के कारण से हम बाइक को छलांग जब मारते हैं, स्पीड भगाते हैं, कड़कड़ाहट आवाज़ आता है बहुत ही ज़्यादा। तो आपको क्या काम करना है, इस नए किट को, चैन किट को आपको इसमें